तो है गाइस, अब ये वाला सीन देखना। लिटरली वो बंदा मेरा वेट कर रहा था कि वो ये बंदा अभी आएगा, मैं उसको आप मारूंगा, लेकिन यार वो बंदा फंस जाता है मेरे जाल में। उसको तो फिनिश कर देंगे, लेकिन उसके और बंदे थे, अभी उनको भी देखना। मैं अभी पहले हीलिंग करने का सोच लेता हूँ, पहले गन रिलोड पर डाल दिया, तभी मेरे को लेफ्ट साइड से साउंड आ जाता है। और आप देखो वो बंदा लिटरली लेफ्ट साइड से आ भी जाता है। और थी भाई मेरे हाथ में एमजी, मतलब सामने वाले बंदे को तो मार ही दूंगा। हील थोड़ी मेरी ऑल कम हो चुकी थी। अभी उसका आया था तीसरा बंदा जिसके हाथ में शॉटगन थी। मेरे को लगा अभी मैं मर जाऊंगा, लेकिन उसका तीसरा बंदा सीरियसली भाई बहुत नूब था। तो भाई इस पे तो 1v3 हो जाता है। और गाइज मैंने फुल मोनेटाइज का वीडियो मेरे रियल अकाउंट पे डाल दिया है, तो यार उस पर जाके वीडियो देखना और इस वीडियो को सब्सक्राइब करके ही जाना।